नाज़रीन, कुछ लोगों को जमाइयाँ बहुत ज़्यादा आती हैं और वो लोग ये हदीस गौर से सुन लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमाई शैतान की तरफ से है। बस अगर किसी को जमाई आए तो जहाँ तक हो सके इसे रोके, क्योंकि जब कोई जमाई लेते हुए हाँ हाँ की आवाज़ निकालता है तो शैतान इस पर हंसता है। इसलिए जमाई लेते हुए अपना बायां हाथ मुँह पर रख लेना चाहिए। अगर नमाज पढ़ते हुए जमाई आए तो अपना दायां हाथ मुँह पर रखना चाहिए। मुंह खुला छोड़कर कभी भी जमाई ना लें। अल्लाह ताला ने छींक को तो पसंद फरमाया है, मगर जमाई को नापसंद फरमाया है।